हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल एपी टेक मसाला में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बार फिर से बजट पीसी बिल्ड के बारे में। तो इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी, उसमें हमने 10,000 के अंदर पीसी बिल्ड की बात करी थी। तो वो वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो जाकर देख लीजिए, आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से आप देख लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीसी बिल्ड 15,000 के अंदर, और ये बजट पीसी बिल्ड होने वाला है। और ये भी कोई नॉर्मल पीसी नहीं होने वाला है, इसमें काफी हार्ड वर्क आप कर सकते हैं इसमें। और ये 15,000 में बजट में होने वाला है, लेकिन काफी अच्छी क्वालिटी का पीसी होने वाला है। इसमें आप बीजीएमआई, फ्री फायर, कॉल ऑफ ड्यूटी जैसे गेम और GTA 5 जैसे भी गेम आप नॉर्मल सेटिंग पे खेल सकते हैं। और काफी अच्छा पीसी होने वाला है। चलिए देखते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट इसमें यूज किए गए हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमने इसमें कौन कौन से कंपोनेंट यूज करे हैं, उसका एक ओवरव्यू देख लेते हैं। बाकी इसके बारे में डिटेल में हम आगे जानेंगे। तो इसमें हमने ग्राफिक कार्ड भी यूज किया है। ग्राफिक कार्ड वैसे तो इस बजट में नहीं होता, लेकिन हमने इसमें एक 4 GB का ग्राफिक कार्ड भी यूज किया है। और इसमें हमने एक रैम यूज करी है जो कि 8 GB की है। और इसमें हमने जो प्रोसेसर यूज किया है वो है i5 का 6th जनरेशन। और इसमें हमने SSD यूज की है M.2 NVMe SSD। SATA SSD ना यूज करके हमने इसमें M.2 NVMe SSD यूज की है, जो कि काफी अच्छी स्पीड देने वाली है आपके पीसी को, और काफी अच्छी गेमिंग भी कर पाएंगे। और इसमें हमने एक RGB गेमिंग कैबिनेट यूज किया है, जो कि इस बजट में काफी वैल्यू फॉर मनी है और काफी देखने में अच्छा भी लगता है। और जो मदरबोर्ड इसमें हमने यूज किया है वो है H110 मदरबोर्ड, DDR4 मदरबोर्ड है ये, और M.2 स्लॉट पे आता है। और ये ऊपर मैंने गलती से यहाँ 10,000 लिख दिया है, ये यहाँ पे 15,000 होगा, तो वो आप लोग देख लीजिएगा, वो गलती से लिख गया है। तो चलिए अब देखते हैं इसके बारे में, इसके कंपोनेंट के बारे में डिटेल में देखते हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं पार्ट यूजेस इन पीसी बिल्ड, और जो पार्ट यूज करे गए हैं पीसी बिल्ड में उसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं मदरबोर्ड्स के बारे में। तो मदरबोर्ड्स में यूज किया गया है जेब्रॉनिक्स का जेब 110 मदरबोर्ड। ये एक DDR4 मदरबोर्ड है, और इसमें आपको LG 1151 का सॉकेट मिलता है, और इसमें आपको 2 इयर्स की वारंटी मिलती है। HDMI का सपोर्ट मिलता है, M.2 NVMe का स्लॉट मिलता है। और NVMe SSD की बात करें तो इसमें ये SATA SSD से काफी डिफरेंट होती है, काफी अच्छे स्पेसिफिकेशन होते हैं इसके, काफी अच्छी स्पीड होती है इसकी, और काफी अच्छे प्राइस रेंज पे भी आती है जिस हिसाब से इसकी स्पीड और परफॉर्मेंस है। और ये फुल्ली वायरलेस होती है, इसमें कोई भी वायर नहीं होता। और अगले की बात करें तो इसमें आता है USB 3.0 का सपोर्ट। इसमें आपको 2 USB 3.0 के भी पोर्ट मिलेंगे। और वहीं अगर बात करें इसके प्राइस की, तो प्राइस आपको सिर्फ और सिर्फ 4,000 रुपए में आपको ये मिल जाएगा, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जाकर चेक कर लीजिए। तो अब हम बात करने वाले हैं कैबिनेट के बारे में। कैबिनेट हमने यूज किया है इसमें जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला जेब क्रोनस गेमिंग कैबिनेट है ये, और मिरर फिनिश के साथ आता है, काफी अच्छा लुक है। साइड टेम्पर्ड ग्लास दिया गया है इसमें आपको, और इसमें आपको 3 RGB फैंस आगे की तरफ मिलते हैं, एक RGB फैन पीछे की तरफ मिलता है। और प्राइस आपको इसका अराउंड 2200 रुपए के आसपास मिल जाएगा, काफी अच्छे प्राइस रेंज पे आता है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं प्रोसेसर के बारे में। तो प्रोसेसर हमने यूज किया है इसमें i5 का 6th जनरेशन, जो कि 4 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर है। 3.2 GHz जिसकी क्लॉक स्पीड है, 3.8 GHz जिसकी टर्बो स्पीड है, जो कि 4 GHz तक जाती है। और ये प्रोसेसर LG 1151 सॉकेट पे आता है, जिसमें आपको 6 MB की कैच मेमोरी मिल जाएगी, और प्राइस इसका 4,000 रुपए है। और इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, गो एंड चेक। और बात करते हैं रैम के बारे में। तो रैम इसमें यूज की गई है 8 GB की रैम है, DDR4 रैम है, 3200 मेगाहर्ट्ज पे आती है, और काफी अच्छी क्वालिटी की रैम है, जो कि कंसिस्टेंट कंपनी की तरफ से आने वाली है। कंसिस्टेंट कंपनी की चीजें काफी अच्छी होती हैं, काफी अच्छा ब्रांड है ये। और जिसमें आपको 3 इयर्स की वारंटी मिलती है, और इसका प्राइस आपको करीब 1200 रुपए के करीब मिल जाएगा, और काफी सही प्राइस रेंज पे आती है, काफी और चीप प्राइस में काफी अच्छी क्वालिटी देने वाला ब्रांड है। तो अब बात करते हैं हम ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो ग्राफिक कार्ड हमने यूज किया है इसमें जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला GT 730, और जो कि 4 GB का ग्राफिक कार्ड है, DDR3 स्लॉट पे आता है, और ये सफिशियंट है आपकी नॉर्मल गेमिंग और नॉर्मल एडिटिंग के लिए। तो इसका प्राइस आपको करीब 3500 रुपए का अमेजोन पे मिल जाएगा। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जाकर चेक कर सकते हैं। काफी अच्छा ग्राफिक कार्ड है, काफी टास्क इसमें आप परफॉर्म कर सकते हैं, नॉर्मल गेमिंग एडिटिंग वगैरह आराम से कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं पावर सप्लाई के बारे में। तो पावर सप्लाई हम इसमें यूज करने वाले हैं जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाली 450 वाट की ब्लैक गोल्ड पावर सप्लाई, जो कि 450 वाट की है। और इसमें 3 SATA के कनेक्टर मिलते हैं आपको, 2 मोलेस कनेक्टर मिलते हैं, और 80 mm का इसमें इनबिल्ट फैन मिलता है, और जिसकी कॉस्ट अराउंड आपको 800 रुपए के करीब पड़ेगा। और अब हम बात करते हैं इस फैन के बारे में, CPU कूलर फैन। और ये फैन काफी जरूरी होता है आपके CPU के लिए,
ये आपके सीपीयू में लगना जरूरी होता है प्रोसेसर पे, तभी आपका प्रोसेसर कूल रहेगा। और ये आपको कहीं ऑफलाइन से आपको 150 से 200 रुपये में मिल जाएगा। और अगर आप इसे ऑनलाइन लेंगे तो ऑनलाइन आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा, ये 280 रुपये का पड़ेगा आपको, 280 से 300 रुपये का। और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर आपको ऑफलाइन नहीं मिलता है तो आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं, और रेट आपको जहाँ सही लगे वहाँ से आप ले लीजिए। और इसमें हीट सिंक भी लगी होती है, विद हीट सिंक का आता है, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी पे आता है। आई होप अब आप लोगों को समझ में आ गया हो। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए हमारे ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू।